टेक एंड इन्वेस्टमेंट चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे गोरिल्ला का ट्राइपॉड जो हमने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था। चलिए देखते हैं उसमें क्या क्या है। ये हमारा ट्राइपॉड है जिसमें एक नट दिया हुआ है और ये एक मोबाइल होल्डर जो इस नट में आप सेट कर सकते हैं। इस स्क्रू पे आप DSLR भी सेट कर सकते हैं। चलिए देखते हैं सेट होता है कि नहीं, या इसका लोड लेता है कि नहीं। तो आप नॉर्मली DSLR के नीचे जो सॉकेट होता है उसमें लगा दीजिए। फ्रेंड्स, ये होल्ड तो कर लिया लेकिन थोड़ा सा रिस्की लग रहा है, लेकिन आप जब तक नया है कुछ दिन यूज कर सकते हैं। चलिए अब इसमें मोबाइल लगा के देखते हैं। DSLR होल्ड करने के लिए इससे कॉस्टली भी आता है, उसको आप मंगा सकते हैं। ये हमने इसको लगा दिया। बहुत ही आराम से लग गया। इसका जो लेग है ये बेंड भी होता है, आप कहीं पे फंसा के रख सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, इधर कर सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, आप मोबाइल ऐसे होल्ड करके लॉगिंग कर सकते हैं। लुकिंग सो नाइस एंड प्रिटी। बताइएगा दोस्तों हमारा ये वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय।